हाय फ्रेंड्स, सी मी आर्या व्लॉग। कितना ना अच्छा लग रहा है ना। देखो ये जैसे सूरज ना इसकी टहनी से झांक रहा है, पेड़ की टहनी से ना झांक रहा है। भी मुझे नहीं पता, मुझे तो अच्छे लगते हैं प्राकृतिक नज़ारे। जैसे मुझे अच्छी लगती हैं प्राकृतिक चीज़ें देखनी, इनको कैमरे में शो करना। आकर्षित करती है मुझे प्राकृतिक चीज़ें, सूरज, पेड़ पौधे, फूल, पत्तियाँ मुझे अच्छी लगती हैं ये सारी चीज़ें। जैसे इनसे ही हम सीखते हैं कि नेचुरल थिंक रखो, ये बिना ही किसी स्वार्थ के हमें ना देते हैं अपनी वस्तुएं, चीज़ें अपनी। हम इनसे कितनी चीज़ें प्राप्त करते हैं और लेते क्या है, हमसे कुछ भी नहीं लेते। बस यही सिखाते हैं कि हमारे तरह ही खुश रहो, देना सीखो, लेना मत। थैंक्स।